वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। सत श्री अकाल सारिਆਂ ਨੂੰ। मेरा नाम लुई सिंह है, न्यूजीलैंड तो। सारिਆਂ ਨੂੰ कल शाम ਨੂੰ मैं घर वापस पहुंच गया आर्मी कैंप तो, क्योंकि पिछले हफ्ते 2 दिन वास्ते मेरी ड्यूटी सी। पहले मैं ग्रेन यार्ड ते जा रहा क्योंकि एक डेयरी फार्मर सानू बुलाया, कहते कि जो चाहिदा है उन्हां दियां गां वास्ते। सो जो मैं ग्रेन यार्ड पहुंचदा मैं ट्रक भरांगा, फिर असी इस डेयरी फार्म जा सकते हैं ते जो डिलीवर कर सकते हैं। मैं ग्रेन यार्ड पहुंच गया जी। मैं इस ट्रक च जो रखांगा, पर पिछले हफ्ते इस ट्रक च खाद सी। पहले मैं ट्रक का बिन साफ करांगा, फिर उस तो बाद मैं जो ट्रक च रख सकदा। मैं रेड वाला ओगर चाहिदा है, सो मैं एक काला मूव करांगा हथ नाल ते उठे रखांगा, क्योंकि जो इस साइलो विच हाँ। जल्दी जल्दी चेक करांगा, फिर मैं 100% श्योर हाँ। हाँ जी, हाँ जो बाली है। सो मैं ओगर नू इत्थे रखांगा। पहले मैं ट्रैक्टर नू शिफ्ट करांगा। हो गया जी, हुन इन पोजिशन है। मैं थक गया, चलो घर चलिए। चलो जी, रेडी है जो चकन वास्ते, बस ट्रक चाहिए है। देखो जी, थोड़ा थोड़ा खाद ट्रक विच है जी। सो मैं साफ करांगा, फिर जूच रखांगा। हो गया जी, साफ किया मैं ट्रक। हुण असी लोडिंग शुरू कर सकते हैं। बढ़िया, सब कुछ रेडी है, हुण असी शुरू कर सकते हैं। हो गया जी, ट्रक रेडी है। ते हुण मैं ऑस्कर तक घर जा रहा हाँ ट्रेल चकन वास्ते। इस सवेरे नू पापा जी जो बीज रहे हैं, फिर जो उसका ड्रिल का टैंक खाली हुंदा है, फिर मैं होर जो पापा जी नू डिलीवर करांगा। ऑस्कर तक घर पहुंच गया मैं ट्रेल चकन वास्ते। ट्रेल जरूरी है अज के काम वास्ते, सो मैं पूरा लखर इत्थे रखांगा, फिर जो ट्रेल खा लिया मैं जा सकदा। All done जी, let's go। मैं मेन यार्ड विच पहुंच गया। Oscar इत्थे आ। How you going? Good. What are you doing? I am filling up with hydraulic oil. सारे डिस्क्स है जी,
ਆਹ ਮਿੱਟੀ ਕੱਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਮੇਰੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਹੋਰ ਸੀਡ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਹੋਰ ਜੋਂ ਵਾਸਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਪਾ ਜੀ ਬੀਜ ਰਹੇ ਹਨ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਦੋਨੋਂ ਜੋਂ ਦਾ ਬੈਗ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਜੋਂ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਹੋਰ ਡਰਿਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਦੋ ਬੋਟਲ ਦਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਜੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਘਰ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਿਹਾ ਲੰਚ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਸ਼ਰਨ ਆਲੂ ਟਿੱਕੀ ਚਾਟ ਬਣਾਇਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਪਾਪਾ ਜੀ ਨੂੰ ਡ੍ਰੌਪ ਕੀਤਾ ਡਰਿਲ ਤੇ। ਪਾਪਾ ਜੀ ਇਸ ਖੇਤ ਵਿੱਚ ਜੂੰ ਬੀਜ ਰਹੇ ਹਨ। ਸਾਡੇ ਯਾਰਡ ਉੱਠਿਆ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਬਾਈਕ 'ਚ, ਫਿਰ ਪਾਪਾ ਜੀ ਨੂੰ ਡ੍ਰੌਪ ਕੀਤਾ। ਮੇਨ ਯਾਰਡ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਹੋਰ ਸੀਡ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਬਣਾਇਆ ਸੀ। ਫਿਰ ਪਾਪਾ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਾਪਾ ਕੋਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੂੰ ਡ੍ਰੌਪ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਗਰਮੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। मैं AC ऑन करांगा। ओए वधिया। पापा जी वेट कर रहे हैं मेरे लिए। Thanks. So we'll talk later on anyway. Cheers, Peter. Bye. Bye. You right? Yeah. ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਕ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜੋ ਡਿਲੀਵਰੀ ਲਈ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪਿੰਡ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜੀ ਟਰੱਕ ਦਾ ਭਾਰ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਭਾਰ ਚੈੱਕ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਡਿਲੀਵਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਜੀ ਟਰੱਕ ਦਾ ਭਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਆ ਮੇਰਾ ਡਾਕਟ ਹੈ, ਲਿਖਿਆ ਭਾਰ। मैं ट्रक साफ किया जी, क्योंकि कल सवेरे नूं असी शहर च जा रहे हैं खाद चकन वास्ते। सारे नूं बहुत बहुत धन्यवाद तुहाडा सपोर्ट वास्ते। मैं उम्मीद करता कि तुसी व्लॉग इंजॉय किया। वाहिगुरू जी कृपा करन तुहाडे ते। ठीक है जी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।